हेलो एवरीवन। आज का टॉपिक है पीप एंड इट्स रिलेशनशिप विद ऑक्सीजनेशन। लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले बेसिक कंसेप्ट से शुरू करेंगे हम। पीप इज़ ऑलरेडी स्टडीड इन द प्रीवियस लेक्चर। क्या होता है पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। इसमें क्या है कि एट द एंड ऑफ एक्सपिरेशन एल्वियोलाई में कितना प्रेशर रह जाता है उसको हम बोलते हैं पीप। ठीक है, तो नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है कि जब एक्सेल करता है ह्यूमन बीइंग तो जो प्रेशर होता है एल्वियोलाई का वो इक्वल हो जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से। ठीक है, जिसको कि हम अगर नॉर्मल कंपैरेटिव उसमें देखें तो उसको ज़ीरो समझ लो। ठीक है, बट जब हम वेंटिलेटर के थ्रू पीप दे रहे होते हैं तो हम क्या करते हैं उसको सेट करते हैं टू सर्टेन अमाउंट जो कि एल्वियोलाई ओपन रहे। इंटेंशनली हम वो प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं। नॉर्मल कंडीशन में क्या है, एट द एंड ऑफ एक्सपिरेशन एल्वियोलर प्रेशर कितना हो जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के जितना। लेकिन जब हम पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर की बात करते हैं तो हम इंटेंशनली कुछ पॉजिटिव प्रेशर लंग्स में रखते हैं एक्सलेशन के बाद भी, जो कि एल्वियोलाई ओपन रहे, कोलैप्स ना करे। डेफिनेशन है इसकी, पीप इज़ अ प्रेशर रिमेनिंग अबव एटमॉस्फेरिक प्रेशर इन द एल्वियोलाई एट द एंड ऑफ एक्सपिरेशन। नॉर्मल कंडीशन में क्या है कि एल्वियोलर प्रेशर के इक्वल हो जाता है, लेकिन जो वैसे पीप अगर हम पढ़ेंगे तो क्या है पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर का डेफिनेशन में एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज़्यादा हो जा रखते हैं हम एल्वियोलाई में प्रेशर को एट द एंड ऑफ एक्सपिरेशन। वो कहलाता है पीप, मतलब पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। नेक्स्ट टाइप्स ऑफ पीप। तो पीप को हमने दो में डिवाइड किया होता है, एक होता है इंट्रिंसिक जिसको ऑटो पीप बोलते हैं और एक होता है एक्सट्रिंसिक जिसको अप्लाइड पीप कहते हैं। अप्लाइड पीप क्या होता है, इंटेंशनली जो हमने वेंटिलेटर पे सेट किया हुआ है वो हमारा एक्सट्रिंसिक या अप्लाइड पीप कहलाता है। जैसे ARDS या पल्मोनरी एडिमा में हम बढ़ा के पीप रखते हैं। जबकि इंट्रिंसिक क्या होता है कि हमने इंटेंशनली कुछ ऐसा नहीं किया कि पीप बढ़ा है, अनइंटेंशनली अगर किसी भी तरीके से ट्रैप्ड एयर की वजह से, सिक्रीशंस की वजह से पीप पड़ रहा है तो वो सारा किस में आएगा, वो इंट्रिंसिक या ऑटो पीप में आएगा, खुद ब खुद हो रहा है। ठीक है, इंटेंशनली कुछ नहीं है, अपने आप हो रहा है, ऑटोमेटिक। ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे हम, इंट्रिंसिक या ऑटो पीप। मीनिंग क्या दे रखी है, अनइंटेंडेड एयर ट्रैपिंग ड्यू टू इनकम्प्लीट एक्सहेलेशन। एग्जाम्पल में COPD और अस्थमा है। नेक्स्ट आता है हमारा फिजियोलॉजिकल बेसिस इसका। तो पीप क्या करता है, एल्वियोलर कोलैप्स एट द एंड ऑफ एक्सपिरेशन एल्वियोलाई कोलैप्स ना करे उसको प्रिवेंट करता है। अगर पीप नहीं होएगा तो क्या होएगा, कुछ एल्वियोलाइज क्या रहेगी, कोलैप्स हो जाएगी। कुछ क्या, बहुत सारी हो सकती हैं। तो कोलैप्स हो गई तो उसको रीओपन करने में बहुत टाइम भी लग जाता है, बहुत उस टाइम पे आपको बॉडी को एनर्जी भी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। देखो अगर वो नॉर्मल पूरा कोलैप्स हो गया है तो उसको रीओपन करने में क्या लग रहा है, एनर्जी लग रही है। और जब तक वो रीओपन हो रही है तब तक ऑक्सीजनेशन भी ड्रॉप किया हुआ होगा, है ना। तो अगर पीप नहीं होएगा तो ये सब हो सकता है। जबकि पीप के साथ पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर के साथ एल्वियोलाई ओपन रहेगी, लार्ज सरफेस एरिया मिलेगा गैस एक्सचेंज के लिए, तो ऑक्सीजनेशन क्या होगी, इम्प्रूव होगी। और फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी भी इम्प्रूव होगी। मोर रिजर्व वॉल्यूम फॉर गैस एक्सचेंज। ठीक है, गैस एक्सचेंज के लिए और एयर अवेलेबल रहेगी। तो इसमें होता क्या है कि जितना ज़्यादा फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी होगा, फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी क्या होती है, द अमाउंट ऑफ एयर दैट इज़ लेफ्ट आफ्टर अ नॉर्मल एक्सहेलेशन। ठीक है, पैसिव एक्सहेलेशन के बाद जितना एयर ट्रैप रह जाता है अंदर उसको हम बोलते हैं फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। तो वो फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी अगर उतना एयर अंदर रह जाता है तो क्या होएगा, एल्वियोलाई ज़्यादा ओपन रहेंगे, ज़्यादा ओपन इन द सेंस कि वो कोलैप्स नहीं करेंगे ना, उतना एयर ट्रैप्ड है तो
वो रेजिडुअल कैपेसिटी या रेजिडुअल वॉल्यूम भी इंक्रीज करके रखेगा गैस एक्सचेंज के लिए, ठीक है। तो बेटर गैस एक्सचेंज और एक स्टेबल ऑक्सीजन लेवल मेंटेन होगा। नेक्स्ट है हाउ पीप इम्प्रूव्स ऑक्सीजनेशन, कैसे पीप ऑक्सीजनेशन को इम्प्रूव करता है। तो सबसे पहले अभी ये बताया इंक्रीज करता है फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी को, तो मोर एल्विलाई ओपन फॉर गैस एक्सचेंज रहता है। सेकेंड प्रिवेंट्स एटेलेक्टेसिस, एटेलेक्टेसिस प्रिवेंट करके क्या करता है, एटेलेक्टेसिस होता क्या है, जो एल्विलाई है वो कोलैप्स कर गई तो दैट इज एटेलेक्टेसिस। ये क्या करता है, एल्विलाई को ओपन रखता है, वेंटिलेशन परफ्यूजन मैचिंग मेंटेन रखेगा। नेक्स्ट इज रिक्रूट्स कोलैप्स्ड एल्वियोलाई, पीप, ठीक है। कैसे रिक्रूट करता है, ये रीओपन करता है स्मॉल एयरवेज और एल्वियोलाई को, तो उस तरीके से क्या करेगा कि जो कोलैप्स्ड एल्वियोलाई है उनको भी दोबारा से काम पे लगा देगा, ठीक है। को ओपन कर देगा तो वो फिर दोबारा से काम करने लग जाएंगे। नेक्स्ट इम्प्रूव कंप्लायंस, कैसे कंप्लायंस कैसे इम्प्रूव होएगी, अब जो कोलैप्स थे वो बेचारे तो पहले काम ही नहीं कर पा रहे थे ना, तो लंग्स का काम क्या हो रहा था, अच्छे से आराम से इन्फ्लेट नहीं हो पा रहे थे। लेकिन अगर हमने उनको भी रिक्रूट कर दिया है तो एक तो इट विल बी ईजी टू ब्रीथ, और सेकंड मतलब ईजी फॉर द एल्वियोलाई, वेंटिलेशन ईजी रहेगा और लंग इन्फ्लेशन भी ईजी हो जाएगा, ठीक है। कोलैप्स एल्वियोलाई को ओपन करने में क्या होता है, ज़्यादा एनर्जी लगती है, बट अगर उसमें फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम रहती है, मतलब पीप मेंटेन करके रखा है हमने, तो क्या होएगा, लंग का इन्फ्लेशन ईजी रहता है, आई मीन एल्वियोलाई का इन्फ्लेशन ईजी रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट है शिफ्ट ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व। तो ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व मैंने इस पूरे टॉपिक में डिस्कस नहीं किया है, बट स्टिल बता देती हूँ। दिस इज़ अ कर्व, ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन का एसोसिएशन और डिसोसिएशन कर्व होता है, जिसमें वो अगर डिसोसिएशन कर्व जितना हमारा शिफ्ट हो रखा है उस वो नहीं होएगा वहाँ पे, ठीक है। नॉर्मल से जो डेविएशन है वो डेविएशन नहीं होगा, तो इन्हांस करता है ऑक्सीजन ट्रांसफर एफिशिएंसी। मैं ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व शॉर्ट वीडियो अगर कोई बनाऊंगी तो उसमें डाल दूंगी फॉर द रेफरेंस, ठीक है। नेक्स्ट आता है रिलेशनशिप बिटवीन पीप एंड ऑक्सीजनेशन, दोनों के बीच में रिलेशनशिप क्या है। तो दिस वाज द मेन कॉन्सेप्ट जो मैंने समझाने के लिए पूरा टॉपिक लिया है। ऑक्सीजनेशन मेनली डिपेंड करता है किस चीज़ पे, FiO2, फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, सेकंड मीन एयरवे प्रेशर एंड थर्ड पीप पे। तो जैसे पीप बढ़ेगा वैसे ही मीन एयरवे प्रेशर भी बढ़ेगा और जो PaO2 है वो भी इम्प्रूव होएगा। सिंपल रूल है कि हर एक 5 सेंटीमीटर ऑफ H2O के इंक्रीज, पीप में अगर 5 सेंटीमीटर ऑफ H2O इंक्रीज करते हैं तो उससे PaO2 5 to 10 mmHg बढ़ेगा डिपेंडिंग ऑन द लंग्स कंडीशन। अब इस पूरे स्लाइड में मेन जो इम्पॉर्टेंट चीज़ें याद रखने वाली है क्या है, पीप इंक्रीज़ होता है तो मीन एयरवे प्रेशर इंक्रीज़ होता है और वो PaO2 को भी इम्प्रूव करता है, ठीक है। तो मीन एयरवे प्रेशर, पीप क्या होएगा, पीप एल्वियोलाई को ओपन रखेगा, तो एल्वियोलाई को ओपन रखेगा तो जो मीन एयरवे प्रेशर है, मतलब एवरेज प्रेशर लंग्स का फुल ब्रेथ में कितना रहता है, ठीक है। एवरेजली कितना प्रेशर रहता है लंग्स में फुल ब्रेथ में, उसको बोलते हैं मीन एयरवे प्रेशर। तो पीप क्या एक सर्टेन अमाउंट ऑफ प्रेशर तो मेंटेन करके रख रहा है ना, तो वो बिल्कुल ड्रॉप डाउन तो नहीं होएगा, है ना। तो क्या होएगा कि मीन एयरवे प्रेशर भी इम्प्रूव हुआ और PaO2 भी इम्प्रूव हुआ, क्योंकि ये क्या करता है, ऑक्सीजनेशन को इम्प्रूव कर रहा होता है, ठीक है। बट बहुत ज़्यादा पीप भी डेंजरस है लंग्स के लिए। बाकी पूरे इस रिलेशनशिप में ये वाला रिलेशन अच्छे से याद कर लेना, पीप इंक्रीज है तो मीन एयरवे प्रेशर भी इंक्रीज है और PaO2 भी इंक्रीज है। नेक्स्ट, व्हेन पीप बिकम हार्मफुल, कब हार्मफुल हो जाता है पीप, टू मच पीप कैन ओवर डिस्टेंड करता है एल्वियोलाई को, तो बैरोट्रॉमा कर सकता है, नीमोथोरेक्स हो सकता है। सेकेंड है कंप्रेस करता है पल्मोनरी कैपिलरीज को, अगर पल्मोनरी कैपिलरीज कंप्रेस होएगी तो क्या होएगा, वीनस रिटर्न कम हो जाएगा, वीनस रिटर्न कम होएगा तो
क्या होएगा, कार्डियक आउटपुट कम होएगा। कार्डियक आउटपुट कम होएगा तो बीपी कम होएगा। दोबारा से रिपीट कर रही हूँ, पल्मोनरी कैपिलरीज अगर कंप्रेस होएगी तो क्या होएगी, वो जो ब्लड लेकर आ रही थी हार्ट को, वीनस रिटर्न, वो नहीं, मतलब वो कम हो जाएगा। वो कम होएगा तो फिर क्या होएगा, हार्ट कम ब्लड ही पंप करेगा, कार्डिक आउटपुट कम हो जाएगा। और अगर कार्डिक आउटपुट कम हो जाएगा तो क्या होएगा, बीपी कम हो जाएगा। ठीक है। और हार्मफुल क्यों होता है, इंक्रीज डेड स्पेस वेंटिलेशन। अब जैसे सेकेंड वाले पॉइंट में बताया है कि ये कंप्रेस करता है पल्मोनरी कैपिलरीज को। ठीक है। तो ये अगर जैसे एल्वियोलाई को डिस्टेंड करे तो वहाँ भी कैपिलरीज को क्या करता है, कंप्रेस कर देता है। ठीक है। तो कैपिलरीज कंप्रेस होएगी तो क्या होगा, लेस ब्लड फ्लो होएगा उन एल्वियोलाई से, उन एल्वियोलाई के लिए। अगर कैपिलरीज क्या है, कैपिलरीज टर्मिनली सबसे स्मॉलेस्ट वो होता है जहाँ पर कि ऑक्सीजन और CO2 का एक्सचेंज चल रहा होता है। तो अगर वहाँ पर ब्लड फ्लो कैपिलरी कंप्रेशन की वजह से ब्लड फ्लो ही कम है तो क्या होएगा कि गैस एक्सचेंज अपने आप ही ऑटोमेटिकली कम हो गया। ठीक है। तो वेंटिलेशन विदाउट परफ्यूजन अगर चल रहा है तो ये क्या करेगा, ये डेड स्पेस बना देता है। तो अगर पीप बहुत ज़्यादा है, मतलब नॉर्मल, देखो नॉर्मल में तो ये सब दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर हमने पीप बहुत ज़्यादा सेट कर दिया है, इतना ज़्यादा सेट कर दिया है कि वो एल्वियोलाई इतना एक्सपैंड हो रहा है कि अगल बगल वाले कैपिलरीज को भी कंप्रेस कर दे रहा है और वहाँ ब्लड आ ही नहीं पा रहा है या कम आ रहा है, तो क्या होएगा कि एक्सचेंज तो हो ही नहीं पाया ना ब्लड का, और जो O2 और CO2 का वो एक्सचेंज ही नहीं हो पाया, तो वो क्या हो जाएगा, वो डेड स्पेस बन जाएगा। ठीक है। तो increased PEEP can be harmful because it increases dead space ventilation. नेक्स्ट है हाइपोटेंशन कर सकता है, ऑलरेडी वीनस रिटर्न कम है, बीपी कम किया तो हाइपोटेंशन कर सकता है, स्पेशली इन हाइपोवोलेमिक पेशेंट में। तो इसीलिए बैलेंस ज़रूरी होता है ऑक्सीजनेशन का और हीमोडाइनेमिक्स का। ठीक है। नेक्स्ट आता है ऑप्टिमल पीप कंसेप्ट, बेस्ट ऑक्सीजनेशन विद लीस्ट हीमोडाइनिक कॉम्प्रोमाइज़, ये हमारा गोल रहता है। तो क्लिनिकल सिनेरियोज एंड रिकमेंडेड पीप देखते हैं। अगर नॉर्मल लंग्स है, जैसे पोस्ट ऑप पेशेंट है वगैरह, मतलब हमें सिर्फ अभी हमने सिडेशन दिया था इसलिए सिर्फ लिया है, ऐसा नहीं है कि उसके लंग्स में कोई दिक्कत है, तो हम नॉर्मल रिकमेंडेड पीप रखते हैं 3 to 5 सेंटीमीटर ऑफ H2O। अगर हमें माइल्ड ARDS लग रहा है तो हम 5 to 10 सेंटीमीटर ऑफ H2O रखते हैं। मॉडरेट ARDS के लिए 10 to 15 सेंटीमीटर ऑफ H2O रखते हैं। सीवियर ARDS में 15 to 20 सेंटीमीटर ऑफ H2O पीप रखा रहता है, और पल्मोनरी एडिमा के केस में 10 to 15 सेंटीमीटर ऑफ H2O रखते हैं। नेक्स्ट आता है पीप और FiO2 लेडर। ये ARDS नेट प्रोटोकॉल के हिसाब से है, इतने FiO2 पे हमें इतनी पीप रखनी होती है। जैसे 0.3 पे हम 5 रखते हैं, 0.3 क्या हो गया, मतलब 30% पे। 40% FiO2 पे 5 to 8 रखते हैं, 50% FiO2 पे 8 to 10, 60% में 10 to 12, 70% में 12 to 14, 80% में 14 to 16, और 90% to 100% अगर हम FiO2 करते हैं तो 16 to 20 पीप रखते हैं। ये अकॉर्डिंग टू ARDS नेट प्रोटोकॉल है। ठीक है। ग्रेजुअली इंक्रीज करना है पीप को बिफोर गिविंग 100% ऑफ FiO2। नेक्स्ट है क्लिनिकल एप्लीकेशन पीप की, कंडीशंस दे रखे, इफेक्ट दे रखा है और कमेंट्स दे रखे उसी पे ही। सबसे पहले ARDS क्या करता है, रिक्रूट करता है। ARDS में क्या होता है, क्या पीप का इफेक्ट, ये एल्वियोलाई को रिक्रूट करता है, जो एटेलेक्टेसिस वाला या जो हमारा कोलैप्स एल्वियोलाई है उसको ओपन करके उसको भी रिक्रूट करता है काम करने में, और ऑक्सीजनेशन को इम्प्रूव करता है। तो इसीलिए हमें ARDS की कंडीशन में क्या करना पड़ेगा, हाई पीप स्ट्रेटजी रखनी चाहिए। नेक्स्ट है कंडीशन पल्मोनरी एडिमा में। तो पल्मोनरी एडिमा में क्या करेगा, इसका इफेक्ट क्या आता है, वीनस रिटर्न टू लेफ्ट हार्ट डिक्रीज़ कर देगा और पल्मोनरी कंजेशन को भी डिक्रीज़ कर देगा। तो उस तरीके से ये ऑक्सीजनेशन को इम्प्रूव करता है।
नेक्स्ट है एटेलेक्टेसिस में ऑलरेडी बता दिया, एल्वियोलाई को ओपन रखता है, लो टू मॉडरेट पीप देना चाहिए। COPD में क्या होता है, एवॉइड एक्सेस पीप, ज़्यादा पीप नहीं देना होता क्योंकि ऑलरेडी ऑटो पीप जनरेट हो रहा होता है, जो मैंने पहले बताया था इंट्रिंसिक वाला टाइप में ऑटो पीप होता है जिसमें कि एयर ट्रैप्ड है विदाउट आवर इंटेंशन ऑफ इट टू बी ट्रैप्ड, है ना। तो COPD में हमें एक्सेसिव पीप नहीं देना होता कि ऑलरेडी ऑटो पीप की वजह से और वर्सन हो सकता है, पीप ज़्यादा हो जाएगा। नेक्स्ट है मॉनिटरिंग इफेक्टिवनेस। इफेक्टिवनेस कैसे देखते हैं, तो हमने क्या क्या मॉनिटर करना है, क्या साइंस है जिससे पता चलेगा कि इम्प्रूव हुआ है पीप, इम्प्रूवमेंट के क्या क्या साइंस हैं पीप में, और क्या हार्मफुल साइंस है जिससे पता चलेगा कि हाँ हमने पीप ज़्यादा रख दिया तो हमें ये कम करना चाहिए। तो सबसे पहले मॉनिटर क्या क्या करना है, PaO2 FiO2 रेशो, PF रेशो जो पहले बताया था, PaO2 mm/Hg में, और FiO2 किस में रखना था हमने, डेसिमल पॉइंट में रखते हैं। जैसे 40% FiO2 तो हम 0.4 रखते हैं, ठीक है। तो 400 से ऊपर है तो नॉर्मल है, उससे कम है तो ARDS रहता है, ठीक है। फिर SpO2 चेक करना है, फिर प्लेटिव प्रेशर देखेंगे, ये 30 सेंटीमीटर ऑफ H2 से कम होना चाहिए। फिर हम हीमोडायनेमिक्स देखेंगे, BP, हार्ट रेट और CVP, और कंप्लायंस कर्व देखेंगे वेंटिलेटर पे ठीक बन रहा है या नहीं बन रहा। नेक्स्ट आता है इम्प्रूविंग पीप साइंस। उसमें क्या होएगा, अगर हमारा पीप ठीक हम दे रहे हैं तो PaO2 बढ़ेगा, SpO2 बढ़ेगा, कंप्लायंस बढ़ेगा और BP भी स्टेबल रहेगा। BP अगर ड्रॉप कर रहा है तो मतलब पीप ज़्यादा है हमारा। अच्छा वो तो हार्मफुल पीप में भी बताऊंगी, ठीक है। BP अगर रिड्यूस हो रहा है इसका मतलब क्या है कि हमने पीप ज़्यादा रख दिया, बताया था ना वीनस रिटर्न वगैरह कम कम हो जा रहा है, तो BP इसलिए कम हो रहा है। तो दिस इज़ ऑल्सो पैरामीटर जिससे कि पता चल जाएगा पीप ज़्यादा रखा है क्या। हार्ट रेट क्या हो जाएगा, इंक्रीज़ हो जाएगा, ठीक है। और प्लेटिव प्रेशर क्या हो जाएगा, 30 सेंटीमीटर ऑफ H2 से ज़्यादा, और नो इम्प्रूवमेंट इन ऑक्सीजनेशन, ऑक्सीजनेशन में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं देखने को मिलेगी। नेक्स्ट प्रैक्टिकल टिप्स है ICU के लिए। तो सबसे पहले हमेशा पीप हम 5 सेंटीमीटर ऑफ H2 से शुरू करते हैं, टाइटर करते हैं धीरे धीरे से 2 to 3 सेंटीमीटर ऑफ H2 इंक्रीमेंट्स इंक्रीज़ करते हैं, तो स्लोली इंक्रीज़ करते हैं, डिक्रीज़ करते हैं तो भी स्लोली करते हैं, ठीक है। ऑब्जर्व करना है ऑक्सीजनेशन को और BP को, एंड देन स्टॉप इंक्रीजिंग इफ़ BP फॉल्स और प्लेटिव प्रेशर इज़ लेस ग्रेटर देन 30। प्लेटिव प्रेशर क्या होता है, जब हम इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन की बात करते हैं तो एक टाइम ऐसा आता है जहाँ पर कि फ्लो ऑफ एयर स्टॉप हो रखा होता है, ठीक है। क्या क्या बोल सकते हैं इसको, इन शॉर्ट मैं इसकी डेफिनेशन ही बता देती हूँ। प्लेटिव प्रेशर इज़ द प्रेशर इन द स्मॉल एयरवेज एंड एल्वियोलाई आफ्टर इंस्पिरेशन व्हेन एयर फ्लो स्टॉप्स, ठीक है। कोई जब गैस एक मूव नहीं कर रही है उस टाइम पे जो प्रेशर है वो क्या है, प्लेटिव प्रेशर है, ठीक है। दोबारा से रिपीट करती हूँ, इट इज़ अ प्रेशर इन द स्मॉल एयरवे एंड एल्वियोलाई आफ्टर इंस्पिरेशन व्हेन एयर फ्लो स्टॉप्स। It reflects the pressure required to keep the lungs inflated at the end of inspiration without flow. So it represents alveolar pressure, ठीक है। तो अब ये प्रेशर कितना होना चाहिए, लेस देन 30 होना चाहिए। इफ़ इट इज़ इंक्रीजिंग, ठीक है, अगर 30 से ज़्यादा हो रहा है ये प्रेशर तो हमें तभी पीप कम करने का सोच लेना चाहिए, ठीक है ना। नेक्स्ट समरी चार्ट दिया है, उसमें कंसेप्ट्स एंड क्लिनिकल इफेक्ट। पीप बताया, पॉजिटिव प्रेशर एट एंड एक्सपिरेशन प्रिवेंट करता है एल्वियोलर कोलैप्स को। पीप इंक्रीज होएगा तो फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम इंक्रीज होएगी, रेजिडुअल कैपेसिटी होता है एक्चुअली, कई बार हम रेजिडुअल वॉल्यूम बोल देते हैं बट स्पेसिफिकली हमें कैपेसिटी यूज़ करना चाहिए, मतलब जो टेक्निकल टर्म है वो, ठीक है। तो वो ऑक्सीजनेशन इंप्रूव करेगा। अगर बहुत ज़्यादा पीप हम दे देते हैं तो वीनस रिटर्न कम हो जाता है जिससे कि BP ड्रॉप होने के चांसेस होते हैं, कार्डियक आउटपुट कम हो जाता है, ठीक है। आइडियल पीप में बेस्ट PaO2 होगा विद स्टेबल BP, ठीक है। तो ऑप्टिमाइज ऑक्सीजनेशन अकॉर्डिंगली।
और ARDS या पल्मोनरी एडेमा में क्या करता है, ये गैस एक्सचेंज को इम्प्रूव करता है, ठीक है। सो दीज आर द रेफरेंसेस फ्रॉम वेयर ऑल द कंटेंट वॉज टेकन, एंड थैंक यू सो मच।